Good morning, friends. Welcome into the 18th day of this ride, Ladakh 2019. We are here in the beautiful hamlet of Hanle, in the southernmost corner of Ladakh. अभी 9 बज रहे हैं, धूप निकल चुकी है, थोड़ा सा अभी प्लीजेंट है, लेकिन सुबह जो ठंड पड़ी थी, वो मैं आपको एक्सप्लेन नहीं कर सकता, लेकिन दिखा जरूर सकता हूँ, बस देख लो। Thank you for tuning in once again to our channel. You are watching Counting Kilometers. If this is your first time here, we invite you to join our journey called Travel Life. You can do that by simply clicking the subscribe button and the bell icon so that you don't miss out on any of our future videos. And to keep in touch with us in real time, you can follow us on Facebook and Instagram. The handles are flashing right down here. As you already know, guys, this is 18th day of this ride, Ladakh 2019, and we are all set to leave from this beautiful hamlet of Hanle. All the bikes are loaded. Of course, we are only 3 bikes left now. We are right now here at Padma Homestay in Hanle, one of the most preferred destination by all the riders coming in here. बहुत सही था ये place. अगर इस place का पूरा exploration देखा नहीं है, तो पिछला vlog जाके देख लो. बहुत मजा आएगा, especially for night photography. Anyways, it's time to leave from here now, and we are heading towards Tso Moriri. माहे तक जिस रोड से आए थे उसी रोड से वापस जाना है, देन माहे से डिटूर लेंगे टूवर्ड्स Tso Moriri. ब्रेकफास्ट हो चुका है, 9:30 AM राइट नाउ, एंड वी आर ऑलमोस्ट ऑन द बाइक्स, लेट्स गो. दिस वन थिंग आई फॉरगॉट टू टेल यू गाइस यस्टरडे, जस्ट बिफोर यू एंटर द हनले विलेज यू हैव दिस road going towards your left while coming. Right now it is towards my right. और ये turn पे मैं इसलिए रुका हूँ क्योंकि यहाँ पे मुझे आपको एक signboard दिखाना है. Just see this. It's clearly written that your inner line permit terminates here. So don't go beyond this point, and if you violate this, it will be considered as trespassing. The reason I'm showing this is that this is the route that goes towards UMLING. So the authorities have made it clear that UMLING is out of bounds for civilians. You are not allowed to go there. So don't even try that. Don't even dream of it. Unless you have some contacts in the higher authorities in army. So that's what I wanted to show. Yesterday I forgot it actually. Anyways, now we are back on the route to लेह तक नहीं जाना है, माहे तक जाके फिर वहाँ से डिटूर लेना है टूवर्ड Tso Moriri. तो अभी माहे तक का जो पूरा रूट है दैट यू हैव सीन इन द लास्ट व्लॉग, अगर नहीं देखा है तो जाके देख लो पिछले व्लॉग में. अभी थोड़ा फटाफट से बताते हैं. फर्स्ट स्टॉप आफ्टर स्टार्टिंग फ्रॉम हनले was directly at Loma Bend checkpost, which is 50 kilometers. Our time gaya, we started at 9:45, right now it is 11:10, matlab almost 1.5 ghante ke andar andar 50 kilometer cover karke yahan pahunche. Lekin ab yahan se aage rasta thoda kharab milega. हानले से लोमा तक इतना अच्छा रोड था, अभी फिर इससे एडजस्ट होने में थोड़ा टाइम लगेगा क्योंकि यहां से आगे माहे तक कंप्लीटली ऐसा ही कच्चा रास्ता है.
मतलब 40 किलोमीटर. दैट इज न्योमा विलेज जहाँ से कल सुबह स्टार्ट किया था टूवर्ड्स हानले. एग्जैक्टली 2 घंटे में 70 किलोमीटर न्योमा तक आप पहुँचे हैं. अभी यहाँ पे एटीएम ढूंढना है सबसे पहले. तो न्योमा में हाईवे के पास ही एटीएम का बोर्ड तो देखा था. आई डोंट नो इफ इट इज़ वर्किंग और नॉट. अभी जाके चेक करते हैं. अगर मिलता है तो थोड़ा बहुत कैश निकाल के लेना पड़ेगा. इंटरनेट ना चलने की वजह से बहुत तकलीफ हो रही है. हर जगह कैश कैरी करो. कितना कैश कैरी करेंगे? न्योमा में मेन जंक्शन पे जम्मू एंड कश्मीर बैंक का एटीएम मिला. कैश मिल गया और अभी ये सब चल रहा है. यहाँ पे पेट्रोल मिलता है 750 ml की बॉटल 85 rupees. खंबे के हिसाब से पेट्रोल मिलता है इधर. 5 खंबे इस गाड़ी में, 5 खंबे उस गाड़ी में, 7 खंबे मेरी गाड़ी में. चलो फटाफट. ज्यादा पीती है, ज्यादा पीती है, बहुत ज्यादा पीती है. और मंग माय चॉइस. 3 खंबे कटक चुके हैं, अभी और 2 बाकी है. माय चॉइस इज ओल्ड मंग. नहीं अभी चेंज हो गया. चेंज हो गया. मदिरा क्या? कॉन्टेसारम. सब कॉकलेट चलता अपने को. टॉप टू बॉटम. बॉटम बीच बीच में रुकने का नहीं, चकना नहीं लगता, कुछ नहीं लगता. मेरी बेचारी गाड़ी ने तो 5 लीटर एडिबल ऑयल पिया है. नॉर्मल चल रही है. ये दोनों की बाइक्स दारू पी के कहाँ निकल गई पता नहीं. दिख ही नहीं रहे. बहुत ज़्यादा एनर्जी आ गई. चलो अनदर 22 किलोमीटर्स टू माहे. फिर लेना है सोमोरीरी वाला टर्न. हानले से लोमा तक 50 किलोमीटर्स 1 घंटा 20 मिनट में आए. और लोमा से माहे तक 42 किलोमीटर्स आने के लिए 2 घंटे लगे. दैट्स हाउ बैड द रोड इज. और अब 2 किलोमीटर आगे जाने के बाद विल बी देयर एट द माहे ब्रिज जहाँ से लेफ्ट टर्न लेना है सोमोरीरी के लिए. अगर कुछ वहाँ पे चाय की व्यवस्था मिली तो रुक जाएंगे. जस्ट आफ्टर क्रॉसिंग माहे यू गेट दिस चेक पोस्ट यहाँ पे. और उसके साथ में 1-2 ही रेस्टोरेंट्स है. द टाइम इज 2 PM. लंच हो गया है. लंच का मतलब मैगी ही होता है. एंड नाउ दिस रोड गोज टूवर्ड्स ले एंड दिस गोज टूवर्ड्स सोमोरीरी. वाव ये क्या ब्रिज है. माय गॉड. ओके वी आर क्रॉसिंग इंडस रिवर राइट नाउ. एंड ऑफ टूवर्ड्स करजोक. Halfway through on the route to Somoriri from Mahe. And we are ascending some pass. Now, ये कौन सा है मुझे नाम वगैरह तो पता नहीं. बट अच्छी खासी चढ़ाई चढ़ रहे ये तो पता चल रहा है. बिकॉज वी गेनिंग अल्टीट्यूड एंड आई कैन फील द डिफिकल्टी इन ब्रीदिंग. Guys, that's the first look of Karzok, one of the most beautiful yet most underrated lakes in Ladakh. It's so beautiful. See, it's right on the way to Tso Moriri. लेकिन यहाँ पे ज़्यादा कोई रुकता भी नहीं है ना कोई ज़्यादा यहाँ पे फैसिलिटीज अवेलेबल है. बहुत ब्यूटीफुल लेक है लेकिन
welcome to yet another different and fresh landscape. Look at this beautiful high altitude grassland. We are just 25 kilometers before Tso Moriri. Here we are on the last stretch of the road before Tso Moriri. Akhri 10 kilometer kacha rasta. 2016 mein bhi aisa hi tha, aaj bhi aisa hi hai. But 10 kilometer mein se takriban 6 ya 7 kilometer to lake ke side se hai. So usko to hum views enjoy karne hi wale hai. But now you will get to see the first look of Tso Moriri. Look at the inverted mountain. Himalayas upside down. This is Karzok village. Last ITPP post pe permit check ho gaya. Aur ab rehne ke liye jagah dhoondne ka kaam chalu. Let's hope गांव में कहीं सस्ता सुंदर टिकाऊ अच्छा सा स्टे मिल जाए. अब तक तो आपको आदत पड़ चुकी होगी, हर दिन मैं यही कहता हूँ, शाम को होटल पे पहुँच के मिलेंगे, फिर बात करेंगे और सीधा मिलता हूँ अगली सुबह. अभी भी सिचुएशन सेम है. कल शाम को Tso Moriri पहुँचे अराउंड 5 o'clock, बट यहाँ पहुँचने तक इतनी ठंड पड़ चुकी थी और धूप भी निकल गई थी, तो मतलब धूप निकल गई थी और छाव चालू हो गई थी. तो शाम को लेक पे जाना भी पॉसिबल नहीं था. फिर क्या, एडिटिंग चालू. एनीवेज राइट नाउ वी आर हैविंग ब्रेकफास्ट हियर और ब्रेकफास्ट के बाद अभी जाना है लेक पे. एनीवेज गाइस, गुड मॉर्निंग एंड वेलकम इनटू द 19th डे ऑफ दिस राइड लद्दाख 2019. इट्स ऑलमोस्ट 3 weeks वी हैव बीन इन कश्मीर हियर, नॉट इन कश्मीर टेक्निकली, नाउ वी आर इन लद्दाख. एनीवेज टुडेज डेट इज 26th of September 2019. हम है Tso Moriri में, Karzok विलेज में. फिलहाल ब्रेकफास्ट करते हैं और फिर निकलते हैं लेक पे जाने के लिए. सो गाइज, वी आर हियर एट द मेन व्यू पॉइंट ऑफ Tso Moriri लेक. आते टाइम जो ऑफ रोड किया वो शूट करना था, लेकिन somehow फिर एक बार GoPro ने धोखा दे दिया है. जैसे ही शूटिंग चालू किया लो बैटरी बोल के बंद हो गया. अभी चार्जिंग पे लगाया बाइक पे, जब तक वो चार्ज हो रहा है आप ये नज़ारे देख के चार्ज हो जाओ. आर यू रेडी फाइट? लेट्स गो इन 3, 2, 1 एंड नाउ. There are 2 major peaks visible from this viewpoint.
This one in front of us right now is Lungsar Kangri, and the other one is a bit more interesting. The one over there in the background, right there, that is Mount Gaya, and it's in the Chinese territory. That's how close we are to China. लेकिन अब यहाँ से आगे नहीं जाना है. पासपोर्ट नहीं लाया ना, नहीं तो जाते. कोई भी परेशानी हमें ज़्यादा देर तक रोक के नहीं रख सकती, और आपको अच्छे अच्छे प्लेसेस, अच्छे अच्छे वीडियोस दिखाने से तो रोक ही नहीं सकती. आते वक्त गोप्रो ने कहा कि उसकी बैटरी लो है, जाते वक्त हम उसे चार्जिंग पे लगा के यूज़ करेंगे. अब जो हमें देखेंगे वो पागल समझेंगे. ये वायर लगा के हेलमेट में, चलो चले. अब इस धूल मिट्टी में से नीचे उतरना है. ऊपर आते वक्त मज़ा आया था, अभी नीचे जाते वक्त देखते हैं क्या होता है. सो गाइज, दैट्स ऑल अबाउट सो मोरीरी, द लास्ट डेस्टिनेशन इन आर राइड लद्दाख 2019. अब हो जाएगा हमारा रिटर्न जर्नी चालू. एंड एज यू कैन ऑल सी, वी आर ऑल गियर्ड अप, बिकॉज हम पूरा बाइक लोड करके कारजोक से निकल चुके हैं. अब वापस निकलना है मनाली के लिए. सो लेट मी रिमाइंड यू, लेह मनाली हाईवे पे पिछले हफ्ते से स्नोफॉल चालू हो चुका है. सो दिस जर्नी फ्रॉम हियर टू मनाली इज गोना बी थ्रिलिंग, एक्साइटिंग एंड एडवेंचरस. अभी हमें छोड़ के बिल्कुल मत जाइए, लेकिन ये जर्नी यहाँ से आगे कंटिन्यू होगी अगले वीडियो में. अभी के लिए रखते हैं बस इतना ही. अगला वीडियो 4 दिन बाद आएगा, तब तक के लिए इसको भी बोलते हैं कीप काउंटिंग किलोमीटर्स.